हाय, इसे कहते हैं राइजर। ये बेसिकली आपकी वीडियो में सस्पेंसफुली वर्क करता है एंड आपकी वीडियो में एंटिसिपेशन को भी बिल्ड करता है। मैं मोस्टली अपनी वीडियोस में इसका यूज करता हूँ। फिर स्टॉक वेबसाइट या फिर यूट्यूब में भी आपको नो कॉपीराइट राइजर साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, जिनका यूज आप इजीली कर सकते। जो भी आपको अच्छा लग रहा है उसे डाउनलोड कर लेना है एंड अपनी फुटेज में इंपोर्ट कर लेना है। एंड जहाँ पे भी आपको अपनी वीडियो में टेंशन बिल्ड करना है वहाँ पे आप इसका यूज कर सकते हैं। ये बहुत अच्छे से काम करता है, ट्रस्ट मी। एंड इससे आपकी वीडियो की क्वालिटी तो बढ़ती है, साथ ही साथ वॉच टाइम भी बढ़ जाता है। तो इस वीडियो को अपने वीडियो एडिटर दोस्तों के साथ शेयर करना एंड जाते आते डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड फॉलो मी।